नमस्कार दर्शक बंधु। ऋतु परिवर्तन प्रभाव केवल प्रकृति उपरे पड़े ना, यार प्रभाव समान परिमाण रे मनीष उपरे मध्य पड़ी थाए। तापमात्रा रे हठात परिवर्तन और पवन उष्णतार परिवर्तन मनीष शरीर विभिन्न अंग उपरे प्रभाव पकाए। कहा शरीर रे यार प्रभाव अधिक होउथबा बेले आउ कहा शरीर रे यार प्रभाव कम रही थाए। पवन रे तापमात्रा कमिबा फल रे मनीष शरीर रे गलारे इन्फेक्शन होई थाए। काश कफ मुंडबिंधा भली समस्या देखा मिलता है। यही रोगी संख्या डाक्तरखाना एही समय बढ़ी जाए। तेरे 2 वर्ष धरी देश में कोरोना चली साधारण फ्लू और कोरोना मध्य फरक जना पड़ूना। अनेक लोकंकु एही समय थंडा ज्वर होउथिबारु लोकंक मनरे डर सृष्टि होउछि। श्वास रोग रे पीड़ित रोगी मनरे एही समय आहुरी भय सृष्टि होइथाय। थंडा और अधिक इन्फेक्शन पाई निश्वास प्रश्वास नेबारे मध्य अनेक कष्ट अनुभव करिथांती। प्रति वर्ष एही समय प्राय देशर 40% लोक थंडा ज्वर रे पड़िथांती। एही समय वयस्क और छोट पिला सबुठारु अधिक प्रभावित होइथांती। विशेषज्ञ अनुसार एही समय शरीर पाई सबुठारु भल समय। तापमात्रा कम थिबारु एही समय बैक्टेरिया अधिक रोग कराई पारे नाही, किंतु फ्लू भली भूताणु जनित रोग एही समय होइथाय। एही समय किछि लोकंकर रक्तचाप मध्य बढ़ी जाइथाय। एही समय किछि जनक शरीर रे एलर्जी मध्य देखिबा को मिलिथाय। किंतु सबुठारु बड़ कथा छोटरु छोट समस्या हेले डाक्तरंक परामर्श निश्चय नियंतु। एही समय केउ केउ विषय प्रति ध्यान नेबे ता उपरे नजर पकाइबा। काश छिंक हेले मध्य बिना डाक्तरंक परामर्श रे औषध नियंतु नाही। गला दरज जो काश हेले प्रथमे कोरोना टेस्ट करांतु। दुर्बल अनुभव कले मध्य डाक्तरखाना जांतु। ठंडा पानीय आइसक्रीम रो सेवन और धूमपान करंतु नाही। टिकिए मोटा कपड़ा पिंधि घर बाहर को बाहरंतु। रक्तचाप औषध खाइबा भूलंतु नाही। थंडारू बंचिबा पाई मद्यपान रो व्यवहार करंतु नाही। औषध दुकान रु निज इच्छा रे औषध आनी खांतु नाही। एही समय घरोई उपचार मध्य अनेक रहिछि जहा आपण आपणै पारिबे। एही समय घरे गरम पानी पियंतु। बाहर अधिक बुलाबुली करंतु नाही। खाद्य रे सोरिष तेल और रसुण रो व्यवहार करंतु। दिनकु 2 थर अदार व्यवहार करंतु। आपण चाहिले बाजार रो चमनप्राश किणी खाई पारिबे। गुआ घियर व्यवहार खाद्य रे करंतु। दिनकु 1 घंटा व्यायाम करंतु। बेसी लोकंक सह मिलामिशा करंतु नाही। एही समय मास्क रो व्यवहार करंतु। ठंडा खाद्य सेवन करंतु नाही। तबे खाद्य को गरम करी खांतु। गला खराब थिले लुण हळदी मिसा गरम पानी व्यवहार करंतु। हळदी गुण रे एंटीबायोटिक्स होइथिबारु यार क्षीर सह मिसाई पीबा अत्यंत लाभदायक होता है। समय पाइले मझिरे मझिरे निज शरीर चेकअप करांतु। निजे सुस्थ रहिबा सह निज परिवार को सुस्थ रखंतु, कारण स्वास्थ्य ही संपद। एहार रक्षा ही पृथ्वीर सबुठारु गुरुत्वपूर्ण काम।